सुमित साहब ने स्टार्ट द मीटिंग। होस्ट उसको बोलिए ना शुरू करेगा। चार महीना से वेट कर रहे हैं, उनको एंटर करें। वेलकम ऑल ऑफ यू। मैं अशोक होलानी, मर्चेंट बैंकर होलानी कंसल्टेंट्स, जो एशियन ग्रेन्यूटो का राइट इशू मैनेज कर रहे हैं, मैं आप सबका स्वागत करता हूं एशियन की इन्वेस्टर मीट के अंदर। मेरे साथ आज इस समय कंपनी के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर श्री कमलेश जी पटेल भी है, साथ के साथ मेरे साथ कंपनी के होल टाइम डायरेक्टर सुरेश जी, मेरे साथ कंपनी के सीएफओ श्री अरविंदर गुप्ता जी और कंप्लायंस ऑफिसर ध्रुति जी भी मौजूद हैं। जैसा आप सबको पता है, एशियन ग्रेनिटो का राइट इशू 23 सितंबर से चालू हो रहा है और 15 दिन के लिए ओपन रहेगा, 7 अक्टूबर को ये बंद हो जाएगा। इस इश्यू के तहत हमारी कंपनी 224 करोड़ रुपए का फंड रेज कर रही है पब्लिक से। जो इस फंड रेज का बेसिक ऑब्जेक्टिव कंपनी का है, डेट को रिडक्शन करना, कंपनी को स्टैंड अलोन के अंदर तकरीबन डेट फ्री करना और अपने फ्यूचर प्लान्स के लिए वर्किंग कैपिटल का इंतजाम करना। इसके अलावा कुछ हमारे जॉइंट वेंचर जो हम चाह रहे हैं, जो हम जनरल कॉर्पोरेट एक्सपेंसेस से फंड करेंगे, वो करने वाले हैं, और बाकी थोड़ा पैसा इश्यू एक्सपेंस में जाने वाला है। आफ्टर दिस इश्यू एजीएल तकरीबन डेट फ्री हो जाएगी स्टैंड अलोन लेवल के ऊपर, और कंसोलिडेटेड लेवल के ऊपर 180 करोड़ का ही डेट रहेगा। इशू के अंदर हम 2.24 करोड़ शेयर्स देने वाले हैं, और आफ्टर इशू होने के बाद हमारा 5.67 करोड़ का पेड अप शेयर कैपिटल होने वाला है। इशू की प्राइस बहुत अट्रैक्टिव रखी है, 100 रुपीज रखा गया है, जो जिस दिन हमने अनाउंस किया था उसकी मार्केट प्राइस से ये 40% है, और जिस हिसाब से लोगों का रुझान है, आज हमारा एक्स राइट शेयर हो भी गया है, उसके बाद भी प्राइस वो की वो ये जो प्री प्री एक्स से पहले थी। इसके लिए आप सभी का धन्यवाद, और मैं अब आगे आमंत्रित करता हूं गुप्ता जी को, जो कंपनी का सफर कंपनी की प्रेजेंटेशन से आपको रूबरू कराएंगे। गुप्ता जी, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, थैंक यू फॉर जॉइनिंग इन द इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन एंड एनालिस्ट प्रेजेंटेशन मीट, एंड आई वेलकम ऑल ऑफ यू ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन। आई विल टेक यू टू द प्रेजेंटेशन ऑफ द कंपनी। You can have a look at the journey of the company and the current status. I'll just share my presentations with you. So the highlight, we are headquartered in Ahmedabad, one of the top ranked ceramic tiles company in India, with 5 state of the art manufacturing facilities including subsidiaries, 13 company owned showroom,
297 display franchise owned, franchise operated exclusive showrooms, 6,500 plus touch points, including dealer, sub dealer, showroom, display centers in India and in abroad, 1,400 plus designs, 79,000 square meter per day of production, subcontracting production in and around 25,000 something, 6,000 employees, including 1,400 employees towards sales, marketing, head office, back office jobs, and more than 100 plus country presence. We are in the business of ceramic tiles, vitrified tiles, engineered marble quartz, and bathware. We have a market capitalization range as on 31st August, it is 554 crore, with all time high price of 618 rupees, and current market price being in and around, at 31st August, it was 162, today it is around 156, 157 something. So with an EBITDA level of 10.52% and a PAT margin of 4.41%, this is very attractive and at the moment very well placed in the market. And a very good EPS of 16 rupees 35 paisa. And we are consistently dividend paying company with a track record of dividend for last 5 years. We are in the business of tiles, vitrified tiles, engineered marble quartz, bathware, sanitary ware, faucets. If you see our product portfolio, there are, you can see various ranges of portfolio. All these are belonging to us. Like we do ceramic walls, ceramic floor, ceramic tiles, polished vitrified tiles, engineered marble and quartz, vitrified tiles, glazed, different sizes and bathware ranges also. So some of the products are displayed here. These are the marble and quartz ranges. Some of the marquee client are given here. Very recently, all these government projects have been backed by us, including this Andhra Pradesh project. Our reach, as I said, our reach is more than 100 countries, and we are present in all the continents of the world. Some of the facilities that can be owned by the company, the Dalpur plant with the vitrified tiles, engineered marble quartz, ceramic wall, ceramic floor plant there, Amazon ceramic, Idar plant, Dholka plant, Crystal Ceramic, which is in Mehsana, and all our subcontract contracting facilities are in Morbi. These are the addresses of our plant, Dalpur, manufactured vitrified tiles, marble and quartz, ceramic glazed tiles, manufacturing of ceramic wall in Idar, Dholka plant, all again wall tile plant, windmill, there is a windmill also owned by the company, Amazon ceramic plant, which is in Dalpur, Crystal Ceramic plant, which is in Mehsana. All these are ceramic machineries which are required. We all operate from SACMI related technology, and in all our plant, SACMI related technology is there. We have the world widest kiln, and we are the first in India to have the digital 8 color printing technology. So we are the first to introduce this technology in India. Your company have different milestones, like we got the Indian Stone Art Best Overall Display, Economic Times Most Promising Brand, we got the Architecture Mega Brand of the Year, Apollo Construction Annual Award, Fortune India Next 500 Company, Green Tech Foundation, Green Tech Environment Award, Expert Choice Award, Fortune India Next Fortune 500 again in 2018, Gujarat Brand Leadership Award, Fortune India Next Fortune 500 Company in 2019. Consistently we are getting this award. Reader's Digest Most Trusted Brand, ET Industry Leader Award, and Grey Council showcasing our vitrified ceramic tiles catalog in 2021-23, which is recently in 2021. This is the board of directors of our company, pioneered by, this company was started by Mr. Kamlesh Kumar Patel and Mr. Mukesh Bhai Patel, pioneered by Suresh Bhai Patel, Kogi Bhai Patel, Bhavesh Kumar Patel, and Kanu Bhai Vika Bhai Patel. All these people are associated with the company since long and are starting and are working on the company. Working with the company, very decorated independent directors board, Dipti Atul Mehta, IBC consultant and LLB, FCS, BCom. Mr. Hemendra Kumar Shah, working with Sadbhav, already worked with Sadbhav Engineering, ICWA, CIIB, MCom, LLB, BCom, CS, and already worked with ONGC Adani Elecom Engineering, a very decorated person. Mr. Mukesh Bhai Shah,
old, very old practicing chartered accountant, director in AGL and also director of Adani. And he holds 40 years of experience in the industry. Mr. Magan Lal Jyoti Bhai Prajapati, professor by profession earlier. He is now retired, 75 years old, BCom, MCom. He has written many books in statistics and a very renowned professor of statistics. Mrs. Indra Nityanandam, a very good writer, presenter, and she was a very good teacher, associated with various universities, published many books and journals, genesis. Mr. Kandar Trivedi, examiners in ICAI, CISA, DISA, and FCA, and holds 17 years of experience in finance, audit, and taxation, also faculty of ICAI. This is our balance sheet with very heavy property, plant, and equipment. We have invested heavily in our plants, healthy size of inventory, healthy size of debtors, a healthy balance sheet, you can say, not very having not big liabilities in the company, a very good sort of investments. This is our profit and loss account. We have earned a revenue of 1292 crore from in 2018-19 it was 1186 crore. You must be knowing that 2 years we have been plagued by corona. The 2019-20, before the closure of the year, the lockdown hit, and the first quarter also went by the lockdown. The company had done around 32% of growth after the lockdown, which is very remarkable, and a very good EBITDA level from 2018-19 to 2020-21. Finance cost is a bare minimum in the company, and this will also go after the rights issue. If you see the borrowings, you can see the long-term borrowing and the short-term borrowing get together. The company is regularly paying off its borrowing and going to become debt-free in some time. The key performance indicator, EBITDA margin, from 7.29%, it has grown to 10.52%. PAT margin from 1.76% to 4.41%, a very good healthy return on capital employed and return on net worth. Debt equity ratio, best in the industry at 0.44%. EPS from 6.23, it has grown to 16.35%. That means in the corona year also, we have done very good. And as I told you, consistently we are paying off the dividend. The share statistics, again, I have shown the revenue breakup is in different zones, in different line of activity, manufacturing, trading, domestic, and export. Your company is a very high margin of export with 17% of export, and it's consistently growing. And we have a segment of business like tiles is the biggest segment, followed by marble, followed by quartz, followed by bathware, construction chemicals, and others. And we are expanding in export. From this 215 crores, we will be reaching around 350 crore in this year and around 500 crore in the next year. Most of our exports, 45% of it is coming from GCC countries, followed by USA, South America, Africa, and Europe. Now, one of the most important things that I wanted to share is our company vis-a-vis the market peers like Kajaria Somani, Sera Sanitaryware, and Orient Bell. We, as you can see, ACL was incorporated in 1995, got listed in 2007. Kajaria Ceramic was in the market from 1985. Somani is in this market since 1968. Sera has come in 1998. Orient Bell has come in 1977. And if I take you to the consolidated sale, Orient Bell, a 1977 company, is doing around 502 crore. Sera, a 1998 company, is doing 1,224 crore. Somani, a 1968 company, is doing 1,658 crore. Kajaria Ceramic, a 1985 company, is doing 2,780 crore. And your company, a 1995 company, which got listed in 2007, is now doing 1,292 crore. So surely you will agree that AGL is one of the fastest growing company, and surely it can displace the world, the Indian number two, Somani Ceramic, in very short period of time. And we are in this
segment for since long, and now it is our learning experience and everything has been completed. We are now in the, we are very well poised for growth, and we expect our 2021-22 to be somewhere around a double digit growth, and 22-23 we should be reaching around 2000 crore. So Orient has got a 3000 plus outlets and 238 tile buckets. Sera has got 4000 plus dealers and 11000 retailers. So Mani has got 10000 touch points including 3000 dealers and 383 showrooms. Kajaria has got 1500 dealers. Asian Grato 6500 touch points, 1300 dealers. So AGL has also taken a target that we should reach around 2000 dealers in some time, so that we can make our distribution network to around 10000 touch points. We have got 5 facilities. Orient has got 5 facilities, Sera has got 3, Somani has got 12, and Kajaria has got 8. So surely with 5 facilities we have done this consolidated sales. So going forward, once all the right issue and other things get completed, we get amount of working capital, number of facilities will also increase, and the market cap will also increase, and the consolidated sale will also increase. At PE multiple of 9, we are one of the most available company in this segment. Kajaria has got 53, Somani is at 37, Sera is at 52, and Orient Builder is 36. So value wise, we are one of the most attractive segment, attractive valued company in this segment, and one can invest in us. Consolidated PAT basis, we are at 57 crore. Kajaria is at 308 crore. Somani is making 61 crore. Sera is making 99 crore. And Orient is making 7.03 crore. So we are somewhere near to Somani in case of PAT. Current market price, comparatively, we are available to you at a very cheaper price. And it is the right time to invest in our company. We are doing tile, marble, swords, and sanitary ware. Kajaria is doing tile, sanitary ware, and plywood. Somani is doing tiles and sanitary ware. Sera is doing tile, sanitary ware, faucets, and allied product. Orient Well is only doing tiles. In industry dynamics, I'll take you to the industry, which is a 35,000 crore industry, where export is growing at a very healthy pace. Now, export is somewhere around this year, it is going to be somewhere around 13,500 crore. And in future, this industry is going to be around 80,000 crore, where export will be around 35,000 crore. So we are well placed in the market, and we can go ahead and on and ahead. And whatever be the capacity addition, there is a huge market is there to get consumed. So I present you the investor rationale. We have the state of art manufacturing facility with 79,600 square meter production per day. We have subcontracting units where we are getting more production. We do around 28 million square meter in production. Widespread sales network, proximity to raw material sources, good logistic leverages in the market, and focus on retail segment, B2C segments. I hand it over to you, hand it over to our lead merchant banker, Holani consultant, Mr. Alok Holani, Ashok Holani, which will take you to the next level of journey of the company. Kindly, Ashok sir. So further, एक question generally सब बाजार में हमसे पूछते हैं, आप लोग भी मन में होगा आप सबके, कि 100 रुपए का price determine कैसे किया, क्या इसके पीछे investor rationale है, और क्यों AGL को हमको invest करना चाहिए? So ये जो particular slide जो आपके सामने चल रही है, ये अपने आप में सब चीज बता देती है कि AGL की क्या वर्थ है और कितने अट्रैक्टिव प्राइस में ये आपको ऑफर करा जा रहा है। पहली बात, जैसे गुप्ता जी ने बताया, कंपनी की 5 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है, सारी की सारी गुजरात के अंदर है। इसके अलावा 28 से 29 कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग के सेटअप जो कंपनी ने मोरबी में करे हुए हैं, इन सबका तकरीबन प्रोडक्शन 80,000 स्क्वायर मीटर पर डे होता है। ये अपने आप में इंडिया के टॉप 3 मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को प्लेस में लेके जाता है कंपनी को। और जैसा गुप्ता जी ने अभी आपको दिखाया था एक पीयर कंपैरिजन का चार्ट, 3-4 कंपनी जो इस फील्ड में हैं, वहां पे जो मार्केट कैप का डिफरेंस है वो इतना ज्यादा है कि वो इसका कंपेयर नहीं कर पा रहे, और प्रोडक्शन कैपेसिटी के हिसाब से दोनों कंपनियां, तीनों कंपनियां सेम लेवल पे चल रही हैं। सेकंड, कंपनी के पास सभी तरह के प्रोडक्ट्स की अवेलेबिलिटी है, 1400 प्लस डिजाइन्स हैं,
इसके अलावा पूरी बाथरे की रेंज है, कंपोजिट मार्बल की रेंज है, क्वार्ट्ज की रेंज है, जो किसी भी बड़ी कंपनी के पास है बाकी लोगों का। इसके बाद सेम टू सेम पोजिशन है। इसके अलावा कंपनी B2C ब्रांडिंग खूब कर रही है। आज की तारीख में 6500 टच पॉइंट अवेलेबल है पूरे इंडिया के अंदर, पूरे नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हर जगह AGL का प्रेजेंस है। इसके अलावा 1300 रजिस्टर्ड डीलर हैं जो केवल AGL का माल बेच रहे हैं, प्लस कंपनी का खुद का फोकस एक्सपोर्ट पे है और तकरीबन 300 करोड़ के आसपास का एक्सपोर्ट कंपनी कर रही है, और उसमें ज्यादा इसको एज है क्योंकि इसका जो ऑफिस है मुंद्रा पोर्ट के पास ही है, तो इसकी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो बहुत हल्का कर देती है इसके प्रोडक्ट को, और इसकी डिमांड इंटरनेशनल मार्केट में अच्छी खासी है। इसके अलावा कंपनी के जो लेटेस्ट प्लांट्स हैं, कंपनी कंटिन्यूसली प्लांट्स को लेके आ रही है और जो टेक्नोलॉजी को अपग्रेडेशन कर रहे हैं, अभी जो एक नई पर्टिकुलर टाइल्स लेके आए हैं जो अपने आप में यूनिक है इंडिया के अंदर, जिसके बारे में हमारे MD साहब आपको भी ज्यादा डिटेल में बताएंगे। प्लस कंपनी अपना जो अभी तक ज्यादा फोकस था जो इंस्टीट्यूशनल सेल्स या गवर्नमेंट सेल में फोकस कर रही थी, नाउ इट हैज शिफ्टेड इट्स मेन फोकस ऑन B2C सेल्स, तो ज्यादा ब्रांडिंग, ज्यादा रिटेल के शोरूम, ज्यादा टच पॉइंट्स इंडिया में कंपनी करने वाली है। तो आने वाले समय में कंपनी का फ्यूचर बहुत ब्राइट लग रहा है विद दी डेट रिडक्शन इन दी डेट, जिससे हमारा EBITDA इंक्रीज होती है, जिससे हमारा प्रोडक्शन EBITDA बढ़ जाएगा और वर्किंग कैपिटल के कारण EBITDA और इंक्रीज करेगा। तो पैट लेवल के ऊपर हमारा जो कि इंटरेस्ट खत्म होने वाला है, तो पैट लेवल बढ़ना है और वर्किंग कैपिटल की इतनी पूरा मीट हो जाएगा तो सेल्स टर्नओवर से हमारा EBITDA भी इंक्रीज करेगा। तो ऑब्जेक्ट भी इसी तरह से प्लान करे गए हैं कि टू वे ग्रोथ कंपनी को आनी है बोथ इन द EBITDA लेवल एंड इन द प्रॉफिट लेवल्स। अब मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, मैं चेयरमैन साहब को इन्वाइट करता हूँ जो अपने विचार रखे इस बारे में। गुड इवनिंग एवरीबॉडी। एशियन ग्रेनिटो की जर्नी 20 साल पहले स्टार्ट हुई 2000 के साल में। कंपनी ने समय के साथ में प्रोडक्शन अलग अलग वैरायटी में कैप्चर करते गए। फर्स्ट हमने फ्लोर टाइल्स, उसके बाद में विट्रीफाइड टाइल्स, कॉम्पोज मार्बल, क्वार्ट्ज मार्बल, सैनिटरी वेयर, सीपी फिटिंग, और आज कंपनी के पास में 1400 से ज्यादा डिजाइन और करीबन 6500 टच पॉइंट और वर्ल्ड वाइज में 100 कंट्रीज में अपनी प्रेजेंस। आज कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग जिस जगह पे हम कर रहे हैं पूरे गुजरात में से कर रहे हैं, और आज की तारीख में 28 से 30 प्लांट हमारे कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में, और जो 5 जगह पे लोकेशन अलग अलग जगह पे बताया है ऐसे मिला के 9 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। और कंपनी का विजन है कि ये साल लास्ट ईयर हमने 1286 करोड़ टच किया, ये साल हम 1500 से ज्यादा करोड़ का टर्नओवर अचीव करेंगे और 2 साल में कंपनी 2000 करोड़ रेवेन्यू जनरेट करेगी। कंपनी का मकसद है कि आने वाले हर फॉर्मेट में, हर साइज में, फ्लोरिंग सॉल्यूशन में कंपनी की पूरी प्रोडक्ट रहे। रिसेंट हमने एक कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग एडिकॉन सिरामिक में किया है, उसमें 6x12 का फर्स्ट टाइम प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं, जो किचन टॉप में, डाइनिंग टेबल में, एलिवेशन में और फ्लोरिंग में वो प्रोडक्ट यूटिलाइज होगी। वो 6mm से लगा के 20mm तक की प्रोडक्ट हम फर्स्ट टाइम इंट्रोडक्शन कर रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी एकदम न्यू है, सेक्मी कंटिन्यूस टेक्नोलॉजी बोला जाता है। उसी तरह से कंपनी एट प्रेजेंट सर्चिंग कर रही है कि आने वाले समय में जो गवर्नमेंट और बी और सी टाउन और इंफ्रास्ट्रक्चर जो बढ़ रहा है उसमें लो वैल्यू की प्रोडक्ट भी कैसे मास में प्रोडक्शन किया जाए, कि जहां जो हाइजेनिक लेवल पे प्रोडक्ट हो। और आज की तारीख में सिरामिक इंडस्ट्री की जो प्रोडक्ट है वो वर्ल्ड वाइज एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ऐसी एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है कि जिससे कॉस्ट सेविंग में हम वर्ल्ड वाइज में प्रोडक्ट बेच सके। 40,000 करोड़ का सिरामिक इंडस्ट्री आज की तारीख में, आने वाले 3 से 4 साल में इंडस्ट्री 80,000 करोड़ की होने वाली है। सिरामिक इंडस्ट्री के अंदर एट प्रेजेंट एक्सपोर्ट 12,000 करोड़ का है, वो आने वाले समय में करीबन 30,000 करोड़ का एक्सपोर्ट हो जाएगा। कंपनी के पास में प्लस पॉइंट है कि डिफरेंट डिफरेंट 13 जगह के लोकेशन पे करीबन 500 लोगों की मार्केटिंग टीम के साथ में, 300 एक्सक्लूसिव शोरूम के साथ में,
आज कंपनी अपना प्रोडक्ट और ब्रांड विस्थापन कर रही है। कंपनी ने डिसाइड किया है आने वाले 2 साल में उनके 500 एक्सक्लूसिव शोरूम होंगे और वर्ल्ड वाइज में 100 की जगह पे 120 कंट्री में कंपनी की प्रेजेंस होगी और कंपनी का 1 लाख स्क्वायर मीटर से 3 साल के अंदर 2 लाख स्क्वायर मीटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हासिल करेंगी। अभी एट प्रेजेंट कंपनी ने हर जगह पे उनका प्रोडक्शन स्केल बढ़ाया है। कंपनी का एक ही मकसद है कि सैनिटरी और सीपी फिटिंग, बाथरूम फिटिंग्स, आने वाले समय में फुल किचन और बाथरूम एसेट कंप्लीट हो। एट प्रेजेंट जो 1286 करोड़ का जो रेवेन्यू है उसमें से 52% हमारा ट्रेडिंग है, बाकी का 48% हमारा मैन्युफैक्चरिंग है। कंपनी का मकसद यही है कि आने वाले समय में डेब्ट फ्री कंपनी, एसेट लाइट मॉडल बना के हम अपनी ब्रांड को ज्यादा से ज्यादा अवेयर करें और AGL मतलब एशियन ग्रेनाइटो लिमिटेड उसकी ब्रांड हर हिंदुस्तानी की पसंद रहे। थैंक यू। अब मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमें बताएं, हम उसका आंसर देंगे। तो इन आप क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू कीजिए प्लीज। Can you hear me? Hello, sir. Can you hear me? आप थोड़ा जोर से बोलिए। Hello, sir. Hello, sir. Can you hear me? सर, आप थोड़ा जोर से बोलिए सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है। All right, sir. अब आ रहा है आवाज? हाँ, अभी आ रही है। आप बताइए क्या क्वेश्चन है? Yes, sir. So the first question, sir, I'd like to ask is, can you please give a detailed explanation of the total debt of the company? Sir, अभी total debt of the company consolidated level पे 280 करोड़ है। Standalone basis पे Asian Grando की debt इस समय 80 करोड़ है। After the अभी जो debt equity ratio है वो 0.44 है। After right issue debt equity ratio आ जाएगी 0.2 और consolidated basis पे ईयर एंड पे 2021-22 के ईयर एंड पे डेट का परसेंटेज रहेगा 160 करोड़ और इसके बाद जो है अगले 3 सालों में, 2 से 3 सालों में कंपनी इज प्लानिंग टू कंप्लीटली पे ऑफ ऑल द डेट। सो सर, इफ द कंपनी इज मेकिंग प्रॉफिट राइट नाउ देन व्हाई कांट द प्रॉफिट, आई मीन द कंपनी पे द डेट राइट अवे? आई डिडंट गेट योर क्वेश्चन, काइंडली आस्क अगेन, थोड़ा जोर से पूछिए। Yes, sir. So, if the company is making profit right now, yeah. I mean, can't the company just clear out all the debt right away? Sir, company ki debt 2 saal pehle 445 crore thi. Aaj ke din mein 280 crore hai. You can understand how it is going off. Oh, okay, sir. Yes, sir. Okay, sir. Regarding the same thing, I would also like to ask about the new technologies which or any new infrastructure which the company is planning to integrate in the coming years. Sir, नई टेक्नोलॉजी में इसमें इस प्रोडक्ट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है किलन और ड्रायर और जो प्रिंटर होते हैं। कंपनी इसी टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट कर रही है और नई टेक्नोलॉजी कंपनी इटली से इंपोर्ट कर रही है सैकमी के साथ और बाकी प्रोडक्ट और जैसे ड्रायर और किलन सैकमी से आते हैं, प्रिंटर्स
दो कंट्रियां हैं जहां से प्रिंटर्स अच्छे प्रिंटर्स आते हैं, और बाकी सारे चीजें हम मेक इन इंडिया में ही हम कॉन्सेप्ट में खरीदते हैं और पूरी प्लांट हम लगाते हैं। तो कंपनी इन्हीं टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट कर रही है और आगे जो प्रोडक्ट है फ्यूचर में जीवीटी प्रोडक्ट और पीवीटी प्रोडक्ट मार्केट में रूल करेंगे, कंपनी ने इसी प्रोडक्ट पे इन्वेस्ट किया है और इसी प्रोडक्ट पे आगे जो भी अपना फंक्शन करेंगी, जो भी अपने कर रहे हैं इसी पे करेंगे। थैंक यू सर। थैंक यू। सुमित जी कोई नेक्स्ट क्वेश्चन है? देखिए जी आरुष प्रीतमणि जी, आप अपना क्वेश्चन पूछिए। Am I audible? Yes, you are audible. I just want to let know that the fundraise will is to get the target. आरुष जी, जो fundraise हो रहा है उसमें 80 करोड़ के आसपास हम debt payment कर रहे हैं, 83 करोड़ हम working capital में invest करेंगे, 50 करोड़ रुपए हम general corporate में रखेंगे। कंपनी से करीब करीब दो सालों में 2000 करोड़ का turnover achieve करेगी। अभी कंपनी का टर्नओवर कंसोलिडेटेड बेसिस पे 1300 करोड़ है, 1292 करोड़। सो ये जो फंड है वर्किंग कैपिटल एडिशनल, ये बहुत अच्छा हेल्प करेगा कंपनी को टू रीच अ टारगेट ऑफ 2000 करोड़। सर आप अपने क्वेश्चंस टाइप भी कर सकते हैं चैट रूम में। सर आप अनम्यूट हो जाइए और अपने क्वेश्चन पूछिए। सर आप अनम्यूट होकर अपने क्वेश्चन पूछिए। सर आप अनम्यूट होकर अपना क्वेश्चन पूछिए। हेलो, एक्चुअली आई एम फेसिंग सम टेक्निकल इश्यू। मैंने एक क्वेश्चन अपना वो चैट बॉक्स में डाल दिया है। हेलो जी हाँ, मैं आपका क्वेश्चन का आंसर दे देता हूँ। आपने पूछा है कि एशियन ग्रेंटो ने एसोसिएटेड कंपनी एस्ट्रॉन में अपना शेयर बेचा। एस्ट्रॉन में 2013 में एशियन ग्रेंटो ने स्टेक लिया था। उस समय पैकेजिंग पेपर्स का काम हम उनसे सप्लाई लिया करते थे। फिर उसके बाद 8 सालों के अंदर में कई सारे पैकेजिंग पेपर्स के वेंडर डेवलप हो चुके हैं। एसोसिएटेड कंपनी एस्ट्रॉन में इस समय अपने को इन्वेस्टमेंट करने से अपने को कोई नई सिनर्जी नहीं मिल रही थी, तो हमने ये शेयर्स मार्केट में हमने बेचे। कंपनी ने इससे इन शेयरों को 47 करोड़ में बेचा और जो भी इससे प्रॉफिट हुआ अराउंड 38 करोड़, वो पूरी तरह कैपिटल गेन फ्री इनकम है। और कंपनी ने ये शेयर करीबन 11 अगस्त को बेचे थे और ये पैसा जो आया है कंपनी के वो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट में यूज हो रहा है। पार्टिसिपेंट्स आपको कोई भी क्वेश्चन है आप चैट बॉक्स में डाल दीजिए प्लीज। Landing, okay. Landing
2019-20 और 2021 बीइंग द कोरोना ईयर, जो 19-20 में मार्च में प्रॉब्लम हुई थी, उसके बाद फिर फर्स्ट क्वार्टर में लॉकडाउन था, फिर करंट ईयर में भी फर्स्ट क्वार्टर रीजनल लॉकडाउन से गया है, तो ब्रांडिंग एक्सपेंसेस में उस समय काफ़ी कटौती की गई थी बिकॉज इतना उस समय जरूरत नहीं था। कंपनी अभी ब्रांडिंग में काफ़ी खर्च करने वाली है और अपने ब्रांड को प्रमोट करने वाली है टीयर वन सिटी में। टीयर टू और टीयर थ्री सिटी में कंपनी इस समय वेल प्लेस्ड है और सबसे अच्छा कर रही है। वो अभी इस साल से ब्रांडिंग में काफ़ी खर्च होने वाला है, इंक्लूडिंग अपने एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ऑलरेडी वी हैव बुक्ड अराउंड 6 एग्जीबिशंस। तो आपका जो क्वेश्चन है कि ब्रांडिंग में हम काफ़ी एक्टिविटी इस साल करने वाले हैं। If management is so sure of achieving 2000 crore turnover in next 2 years, why management is in hurry to clear debt? विपुल गांधी जी, कोई भी कंपनी बुक्स में बड़े डेट लेकर के इतना बड़ा टर्नओवर अचीव करना और फिर अच्छे पैट लेवल पे आना, ये पॉसिबिलिटी नहीं होती। और सिरेमिक इंडस्ट्री में जिस कंपनी का डेट अच्छा क्लियर रहता है वो कंपनी अच्छा काम करती है। हमारी कंपनी भी इसी तरह का व्यू लेके चल रही है कि डेट अपने को पूरी तरह कंप्लीट कर देना है और अपने को डेट नहीं रखना है। क्रिस्टल प्लांट के ऊपर में आपका एक क्वेश्चन है और कंपटीशन के ऊपर में एक क्वेश्चन है। सर, मार्केट में कंपटीशन बहुत पहले से है, हम लोग कंपटीशन के करते हुए नंबर 3 पर आज पहुंचे हैं और आगे भी कंपटीशन को लेते हुए अपने को नंबर 2 पोजीशन लेना है। आपने देखा होगा जो उस कंपनी ने 1968 में काम शुरू किया, 12 प्लांट लेके है, फिर भी वो 1650 करोड़ का टर्नओवर लेके बैठी हुई है। हमने 5 प्लांट से हमने इस तरह का टर्नओवर ले लिया है, आगे भी आपकी कंपनी बहुत अच्छा ग्रोथ करेगी ये हमें उम्मीद है। आपके क्रिस्टल प्लांट के ऊपर में आपके क्वेश्चन है, कंपनी पूरी तरह तैयारी कर चुकी है क्रिस्टल प्लांट के डेट को कैसे खत्म करना है। क्रिस्टल प्लांट में कंपनी ने 2500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट इसी साल में किया है, जिससे कि हम लोग जीवीटी का नया प्रोडक्ट बना रहे हैं, उससे अपने को करीबन 100 करोड़ का अपने को रेवेन्यू ग्रोथ आएगा। ऑलरेडी ये प्लांट शुरू हो चुका है, 25 जून को कंपनी ने मार्केट में इन्फॉर्म किया था कि अपने क्रिस्टल प्लांट में 12,000 स्क्वायर मीटर पर डे की प्रोडक्शन बढ़ाई है। उसका रिजल्ट वो अगस्त मंथ में आना चालू हुआ है, एडिशनल सेल्स आई है अगस्त मंथ में तकरीबन 27 करोड़ की। नॉर्मली क्रिस्टल प्लांट में 15-16 करोड़ की सेल होती थी, अभी ये सेल बढ़ के 27 करोड़ हो गई है, आगे जाके ये 33 करोड़ होगी। सो वो अपना अच्छा काम हो रहा है। डेट रिडक्शन में विपुल गांधी जी, हम 80 करोड़ का डेट रिडक्शन इमीडिएटली करेंगे आफ्टर राइट इशू, और इस साल जो नॉर्मल रिपेमेंट से अनदर 20 करोड़ का रिपेमेंट होगा तो आपकी कंपनी 100 करोड़ का डेट रिड्यूस करेगी। तो आज जो डेट 280 करोड़ पे खड़ा हुआ है, ईयर एंड होते होते वो 180 करोड़ हो जाएगा, और आगे अपना टारगेट है कि अगले 3 से 4 सालों के अंदर में डेट पूरी तरह खत्म कर देंगे। सर, फर्स्ट क्वार्टर में रीजनल लॉकडाउन की वजह से अपनी जो सेल थी, हम लोगों ने बताया था 273 करोड़ हुई है। उसके बाद जो सेकंड क्वार्टर है वो अच्छा हो रहा है, उम्मीद है कि सितंबर में भी बहुत अच्छी सेल होगी, फेस्टिव सीजन चालू हो रहा है, रिक्वायरमेंट बढ़ी है मार्केट में, और आप उम्मीद कीजिए कि जो हिसाब से हम लोगों ने 1500+ करोड़ का टर्नओवर का टारगेट लिया है वो अचीवेबल है और अच्छा चल रहा है। सर, आफ्टर फंड रेज कंपनी का टारगेट है, जो अभी प्रोडक्शन अपना 80,000 स्क्वायर मीटर पर डे है, प्लस सब कॉन्ट्रैक्टिंग का अनदर 27,000 है, वो टोटल जो प्रोडक्शन है अपना वो 20,000 है, वो 1,00,000 स्क्वायर मीटर के आसपास है। इस प्रोडक्शन में हमें इस समय जीवीटी सिरेमिक वॉल और अपने लार्ज फॉर्मेट पिट्रीफाइड टाइल्स की प्रोडक्शन हम ऐड करेंगे, तो इससे प्रोडक्शन जो है अगले 2 से 3 सालों में बढ़ करके 1,50,000 स्क्वायर मीटर को क्रॉस कर जाएगा।
Thank you, Mr. Thank you, Mr. दो क्वेश्चन है। राइट इशू के बाद आपका टोटल डेट कितना होगा? सर राइट इशू के बाद हमारा जो डेट है वो हमने बताया कि इस साल के एंड में वो 180 करोड़ रहेगा, जो आज के दिन में 280 करोड़ है। पूरे साल में 100 करोड़ का डेट रिडक्शन कंप्लीट हो जाएगा और इमीडिएटली आफ्टर राइट इशू 80 करोड़ रहेगा। सेकंड क्वेश्चन रिगार्डिंग द शेयर प्राइस है, इसका एज सच कंपनी कुछ नहीं कह सकती, मार्केट की फोर्सेस हैं वो डिटरमाइन करती है कि कंपनी की प्राइस क्या रहती है। अपसाइड एंड डाउनसाइड में मैनेजमेंट का कोई कंट्रोल रहता नहीं है। रनिंग ईयर में आपका टॉप लाइन बॉटम लाइन क्या होगा? ये क्वेश्चन मैंने पहले ही आंसर कर दिया था कि रनिंग ईयर में हमारी टॉप लाइन 1500 करोड़ के आसपास बढ़ जाएगी। और आप नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रमोटर होल्डिंग कब तक इंक्रीज होगा? सो प्रमोटर ने ऑलरेडी ये चीज कमिट कर दिया है कि आगे आने वाले सालों में प्रमोटर होल्डिंग अपने धीरे धीरे वो बढ़ाएंगे। ये क्वेश्चन उन्होंने ऑलरेडी मार्केट में क्लियर कर दिया। सीम्स देयर इज नो मोर क्वेश्चंस अवेलेबल। आई विल लास्ट क्वेश्चन, व्हाई प्रमोटर होल्डिंग हैज डिक्रीज्ड क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस? सर अभी प्रमोटर होल्डिंग जो स्टैट्यूटरी लेवल है 26% का, उससे अभी प्रमोटर होल्डिंग 26.12%। व्हाई प्रमोटर होल्डिंग हैज डिक्रीज? मैम प्रमोटर होल्डिंग अपना लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में 27% था, जो बढ़कर के 38% हुआ, अभी वो 26% पे है और यहाँ पर ये फिक्स है। इसके बाद राइट इशू में प्रमोटर सब्सक्राइब कर रहे हैं, 225 करोड़ में प्रमोटर का 60 करोड़ आ रहा है और आगे धीरे धीरे प्रमोटर होल्डिंग बढ़ेगी। एस्ट्रॉन पेपर का जो सेल हुआ था, हमने पहले भी ये क्वेश्चन आंसर किया कि ये पैसा कंपनी में आया और अभी हम इसको डेवलपमेंट और वर्किंग कैपिटल में यूज कर रहे हैं। आई थिंक सारे आंसर्स क्वेश्चन आ गए और उसका अप्रोप्रिएट आंसर्स आई थिंक हम लोगों ने दे दिया है। आई थिंक ये क्वेश्चन का आंसर CFO साहब ने ऑलरेडी पहले दे दिया है, बट सिंस लास्ट क्वेश्चन है तो मैं वापस बोलता हूँ गुप्ता जी इसका आंसर करें, फिर इस मीटिंग को हम एंड करते हैं। आने वाले एक्सपेंशन में जैसे मैंने बताया कि हम 8000 स्क्वायर मीटर का लार्ज फॉर्मेट GVT टाइल्स का एक्सपेंशन करेंगे, वो प्रोडक्ट हम ब्रांडिंग करेंगे, अपने से सेल करेंगे। इसके अलावा वॉल टाइल और विट्रीफाइड टाइल्स में हम एक्सपेंशन करेंगे। हमने बता दिया कि अगले 2-3 सालों में कंपनी का 1 लाख स्क्वायर मीटर से प्रोडक्शन बढ़कर के 1.5 लाख स्क्वायर मीटर तक चला जाएगा, तो प्रोडक्ट कैपेसिटी एडिशन में जो समय लगता है वो लगेगा। सर अगर आपके पास शेयर नहीं है तो आप राइट इशू का एंटाइटलमेंट खरीदिए, 23 सितंबर को एंटाइटलमेंट मार्केट में लिस्ट हो जाएगी। आप BSE NSE साइट पर एशियन राइट इशू आपको सर्च करेंगे तो आपको एंटाइटलमेंट वहां से मिलेगा, आप वहां से एंटाइटलमेंट खरीद करके आप पैसे लगा सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं इट्स गुड, तो आपको राइट एंटाइटलमेंट बाजार से खरीदना पड़ेगा जो 23 तारीख से लिस्ट हो जाएगा, एंड यू कैन वेरी वेल एक्वायर द राइट एंटाइटल फ्रॉम द मार्केट एंड अकॉर्डिंगली जो भी आपका एपेटाइट है उसके बेस पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और बाकी डिटेल आपको ऑफर लेटर पे मिल जाएगी, ऑफर लेटर हमारी कंपनी के वेबसाइट पे लिस्टेड है, BSE NSE और SEBI के वेबसाइट पे भी मिल जाएगी। आप वहां से ऑफर लेटर में डिटेल में पढ़ लीजिए कैसे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कंप्लीट डिटेल वहां दिया हुआ है। I'll take this question from Arus Pritamani ji. ये question आपने सर मैडम या सर जो भी हैं आपने बहुत गलत पूछा है कि कंपनी ने पुअर सेल ग्रोथ दिया है, क्योंकि कोरोना के साल में अगर आप कोरोना के क्वार्टर को निकाल दें तो आपकी कंपनी ने 32% का ग्रोथ दिया है। तो आई थिंक आपको नंबर्स को थोड़ा वापस एक बार देखना पड़ेगा।
आपने कोरोना के क्वार्टर को डिस्काउंट नहीं किया जब सारी पूरी दुनिया ऑलमोस्ट इंडिया इंडिया लॉकडाउन में था। हमने प्रमोटर स्टेक इंक्रीज के बारे में आपको इंफॉर्मेशन ऑलरेडी दे दिया है। आई थिंक क्वेश्चंस आर गेटिंग रिपीटेड, वी शुड एंड द सेशन नाउ। थैंक यू ऑल ऑफ यू, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। आपके साथ बहुत अच्छा लगा, आपके बहुत सारे क्वेश्चंस थे, आंसर देने में भी हमें बहुत अच्छा लगा। उम्मीद है आपके साथ हमारा साथ बहुत लंबा रहेगा और आप राइट इशू को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रॉम द मैनेजमेंट, थैंक यू फ्रॉम मर्चेंट बैंकर एंड थैंक यू फॉर द एंटायर मैनेजमेंट। वी शुड एंड दिस सेशन नाउ। Thank you, sir. We wish you very best of luck for the future.